चरमरा गई थी जरा सी बारिश खेचने वाले बारिश के दिनों के अंदर बहुत ज्यादा समस्या बढ़ सकती है इन सारे अधिकारियों को मेरे तरफ ऐसी तोहफा कि मैं सत्ताधारी का आमदार नहीं हूँ मैं विपक्ष का आमदार मैंने आज सबको प्यार से बुला के समझा बाद में अगर किसी नागरिक के साथ में दुर्व्यवहार हुआ या सुविधा मानपा के जरिए किसी भी क्षेत्र से अधिकारी के जरिए नहीं पहुंच पाती तो अधिकारियों को उसके चैम्बर में हम बैठना मुश्किल अवकाड़ी पावसा चेतमान आमदार साजिद खान पठाण यांचे प्रशासनाला तातडीचे निर्देश महापालिकेत घेतली आपत्ती व्यवस्थापन समितीची बैठक मंगळवारी झालेल्या अवकाळी पावसामुळे अकोल्यात जनजीवन विस्कळीत झाले पाणी साचल्याने घरात पाणी घुसले झाडे कोसळली नागरिकांचे मोठे नुकसान झाले या पार्श्वभूमीवर आमदार साजिद पठाण यांच्या अध्यक्षतेखाली महापालिकेत दिनांक अठ्ठावीस मे रोजी दुपारी एक वाजता आपत्ती व्यवस्थापन समितीची बैठक पार पडली यावेळी मनपा महावितरण आरोग्य व इतर यंत्रणांचे अधिकारी उपस्थित होते आमदार साजिद पठाण यांनी संपर्क क्रमांक जाहीर करण्याचे तात्काळ पंचनामे करून मदत देण्याचे आदेश दिले मी जनतेचा सेवक आहे जनतेचा त्रास सहन केला जाणार नाही असा इशाराही त्यांनी अधिकाऱ्यांना दिला गंगानगर भारतनगर दापकी रोड अयोध्यानगर आदी भागात पाणी साचल्याचे निदर्शनास आले हवामान विभागाने पुढील पावसाचा इशारा दिल्याने प्रशासनाला सतर्क रहने के निर्देश देना डाले कल शहर में जो तेज बारिश हुई बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ मैं खुद स्पॉट पे था इसलिए आज मैंने अकोला महानगर पालिका में आके कमिश्नर साहब के साथ में पूरे उपायुक्त और पूरे जोन अधिकारियों के साथ में आपातकालीन स्थिति से लड़ने के लिए जो व्यवस्था महानगर कर पालिका ने चालू करनी चाहिए उसको लेकर एक अढ़ावा बैठक ली साथ में यहाँ के तलाटी तहसीलदार एम के अधिकारी और मेन हॉस्पिटल से लोग थे लेडी हडिंग से पूरे अधिकारी थे जो व्यवस्था चरमरा गई थी जरा सी बारिश के चलते हुए आने वाले बारिश के दिनों के अंदर बहुत ज़्यादा समस्या बढ़ सकती है उसको लेके हम लोगों ने बैठ के मीटिंग ले ली ये मेरी मीटिंग सारे अधिकारियों को मेरे तरफ से तोहफा था तोहफा इसलिए कि मैं सत्ताधारी का आमदार नहीं हूँ मैं विपक्ष का आमदार हूँ और विपक्ष की ये दायित्व तो बनता है कि जो व्यवस्था बिगड़ रही उसके लिए आवाज़ उठाना मैंने आज सबको प्यार से बुला के समझा दिया इसके बाद में अगर किसी नागरिक के साथ में दुर्व्यवहार हुआ या सुविधा मान के जरिए या किसी भी क्षेत्र से अधिकारी के जरिए नहीं पहुंच रही तो अधिकारियों को उसके चेंबर में हम बैठना मुश्किल कर देंगे ये सबके साथ में आज बोल के आज सबको समझा दिया इसके बाद में हर आदमी अपना काम करे नहीं तो तुमसे गाड़ियाँ भी छीने जाएंगे तुम्हारे अधिकारियों के पूरे आपको पद भी छीने जाएंगे और आने वाले अधिवेशन के अंदर हर चीज़ का हिसाब लिया जाएगा ये हर अधिकारी ने कर्मचारी ने हर ऑफिसर ने समझना चाहिए